ए सप्ताह द्वितीय कालांश पई पुनी तमानको स्वागत प्रथम कालांश रे अनुजीव द्वारा उपकार उपकार पडितले तो अधिकांश समय उपकार से पडितले उपकार अर्थात को माने हमर अगर सृष्टि करती कोन खेती करती खाली आबो को ने प्राणी क्षेत्र रे मनुष्य क्षेत्र पशु पक्षी तो दुनिया थिला एकल गाय गोरु को पडितले आज पडिबा प्राणी माननको सहित উদ্ভিদ মানকৰ মধ্য কেতে কেতে খেতি কৰন্তি অনুজীৱ সেমানকৰ মধ্য কেতে ৰোগ আনন্তি তো বিভিন্ন উদ্ভিদক বিভিন্ন ৰোগাক্ৰান্ত কৰান্তি তাৰ মধ্যৰে আজি মাত্ৰ আমি অল্প কেতে ক উদ্ভিদ কথা পঢ়িবা গোটেই হ'ল লেম্বু গোটেই গহম আৰু গোটেই ভেন্দি এই যে তিনিটি উদ্ভিদ কথা আছে আমি প্ৰায় সব জানিছে লেম্বু আমি ব্যৱহাৰ কৰোঁ গহম কথা কৰোঁ ভেন্দি মধ্যে খাওঁছে এই মাত্ৰ তিনিটি উদ্ভিদ নাম লিখিলে এই তিনিটি কো অনুজীৱ ৰোগ কোন কোন হয় না লেম্বুৰে যে অনুজীৱ ৰোগ হয় তাৰ নাম জাদুৰা গহমৰে যে হয় তাৰ নাম কলংকি এবং ভেন্দিৰে হেতুবা ৰোগ নাম কোন ইয়েলো ভেন মোজাইক আমার অষ্টম শ্রেণী বইরে মাত্র এই তিনটি উদ্ভিদ নাম দিয়েছি এই তিনটি উদ্ভিদ কো এই তিন প্রকার রোগ হয়ে থাকে যেমন পাই জাদুরা জাদুরা গমরে কলঙ্কি ভেন্ডিরে ইয়েলো ভেন মোজাইক এই যে হুয়ে কো কো অণুজীব দ্বারা এ ব্যাপে এহাকু আমি সাধারণত জানিছে অণুজীব কহিলে কবক ভূতাণু বীজাণু আদি প্রাণী শৈবাল সাধা কথা বলে কৌছি তো ইয়ার প্রথম ক অছি কলঙ্কি রোগ হুয়ে করে থিবা অনুজীব নাম হেলা কবক তেমনি তাপরে আক্রান্ত হুয়ে ইয়ার মধ্যে জ অছি জরে থিবা অনুজীব কেবল হচ্ছে বীজাণু বই ইয়ার কি জ অছি তাপরে আক্রান্ত হুয়ে ইয়ে যেহেতু ভেন্ডি অছি ভ অছি ভ দ্বারা আক্রান্ত হচ্ছে অনুজীব হচ্ছে ভূতাণু ତାକୁ ସହଜ ମଧ୍ୟ ଭଲ ଉପାୟ ହେଇଛି ଲେମ୍ବୁରେ ହେଉଛି ଯାଦୁରା ବହିରେ ଦେଖ ବୀଜାଣୁ ଦ୍ୱାରା ବ୍ୟାପେ କମରେ କଳଙ୍କି କରେ କବକ ଭେଣ୍ଡିରେ ଭରେ ଭୂତାଣୁ ଆଉ ଏମିତି ନାମ କେଉଁଥିରେ ନାହିଁ ତେଣୁ ଇଏ ଏଇ ଏଇ ତିନୋଟି ଅଣୁଜୀବ ଦ୍ୱାରା ବ୍ୟାପେ ଏଇ ତିନି ପ୍ରକାର ରୋଗ ଏହା ଉଦ୍ଭିଦକୁ କ୍ଷତି କରେ ତାକୁ ତ ଆଉ ଗୋଟେ ପାଠ ପଢ଼ିବା ଖାଦ୍ୟ କଥା ଯିବା ଇଏ ତ ଉଦ୍ଭିଦ କି ପ୍ରାଣୀ କ୍ଷତି କରେ ଆମେ ସିଧାସଳଖ ଉଦ୍ଭିଦକୁ ମଧ୍ୟ ଅଣୁଜୀବ କ୍ଷତି କରେ ତା ବ୍ୟତୀତ ଆମେ ଉଦ୍ଭିଦ ହଉ କି ପ୍ରାଣୀ ହଉ ତାଙ୍କ ଠାରୁ ମଧ୍ୟ କେତେକ ଖାଦ୍ୟ ସଂଗ୍ରହ କରି ସାରିବା ପରେ ମଧ୍ୟ ସେ ଖାଦ୍ୟକୁ ଆମେ ଘରେ ସାଇତିକି ରଖିଥାଉ ତାପରେ ମଧ୍ୟ ଆମେ କେତେକ କ୍ଷତି ହୁଏ ବା କେତେ ଅନୁଜୀବ ପ୍ରବେଶ କରେ ଖାଦ୍ୟକୁ ନଷ୍ଟ କରେ ସେଠି ଯଦି ପଢ଼ିବା ଖାଦ୍ୟ ବିଷାକ୍ତ ହବା ବା ଖାଦ୍ୟ ବିଷାକ୍ତ କ'ଣ ନା ଖାଦ୍ୟର ବିଷାକ୍ତ ଅର୍ଥ ନୁହଁ ଯେ ଖାଦ୍ୟରେ ବିଷ ମିଶିବା ଯେ ଖାଦ୍ୟ ପଦାର୍ଥରେ କେତେକ ଦୂଷିତ ପଦାର୍ଥ ମିଶିବ କେତେକ ଧୂଳିବାଲି ପଡ଼ିଲେ ବା ଯେଉଁ ଯେଉଁ ଖାଦ୍ୟରେ କେତେକ ଅଣୁଜୀବ ପ୍ରବେଶ କଲେ ଯାହା ବି ହଉ ଯେଉଁ ଖାଦ୍ୟକୁ ଆମେ ଖାଇବା ପାଇଁ ଅସମର୍ଥ ବା ଖାଇବା ପାଇଁ ଇଚ୍ଛା ପ୍ରକାଶ କରୁନୁ ବା ଆମେ ଦେଖିଲେ ଖାଇବା କ୍ଷତି ହବ ରୋଗ ହବ ସେଇ ଯେଉଁ ଖାଦ୍ୟକୁ କ'ଣ କୁହନ୍ତି ବିଷାକ୍ତ ଖାଦ୍ୟ ବା ଖାଦ୍ୟ ବିଷ ବୋଲି କହନ୍ତି ସେଇ ଯେଉଁ ଖାଦ୍ୟକୁ ଆମେ ଫିଙ୍ଗି ଦେଉ ନଷ୍ଟ କରିଦେଉ ଖାଉନି ଅଜାନ୍ତରେ ପଡ଼ିଗଲେ ତ ଅଲଗା କଥା ତେଣୁ ଯଦି ସେଇ ଖାଦ୍ୟକୁ କେମିତି ବିଷାକ୍ତ ନ ହବ ନଷ୍ଟ ନ ହବ ସୁରକ୍ଷା ରହିପାରିବ ପରିରକ୍ଷିତ ରହିପାରିବ ତା ପାଇଁ ପଡ଼ିବା ଖାଦ୍ୟ ପରିରକ୍ଷକ ଖାଦ୍ୟ ପରିରକ୍ଷକ କ'ଣ କେତେ କେତେ ବାକ୍ୟ ଅଛି ତାକୁ ସଂଜ୍ଞା ନ ଦେଲେ ମଧ୍ୟ ଆମେ ନିଜେ ତିଆରି କରିପାରିବା ଖାଦ୍ୟକୁ ପରିରକ୍ଷକ ରକ୍ଷଣ କରିବା ଯେଉଁ ଯେଉଁ ପଦାର୍ଥକୁ ବ୍ୟବହାର କରି ବା ଯେଉଁ ଯେଉଁ ଉପାୟରେ ଆମେ ଖାଦ୍ୟ ପଦାର୍ଥକୁ ସୁରକ୍ଷା ଦେଇପାରିବା ସୁସ୍ଥ ରଖିପାରିବା ବା ତାକୁ ସାଇତି ରଖିପାରିବା ସେହି ସବୁ ପ୍ରକ୍ରିୟା ବା ସେହି ସବୁ ପଦ୍ଧତି ବା ପ୍ରଣାଳୀକୁ ଖାଦ୍ୟ ପରିରକ୍ଷକ କୁହନ୍ତି ଆମେ ବିଭିନ୍ନ ଉପାୟରେ ଖାଦ୍ୟକୁ ସାଇତି ରଖିବା ତା ତ ଘରର ଧାନ ଆସିଗଲା ଚାଉଳ ଆସିଲା ମୁଗ ବିରି ଆମେ ଶସ୍ୟ ଚାଷକୁ ନେଇ ଆସିଲେ କିଏ ବୁରାରେ ବାନ୍ଧିକି ରଖୁ କିଏ ଧାନ କରେଇରେ ରଖନ୍ତୁ କିଏ ଡବା ରଖନ୍ତୁ ସାଇତି ରଖିଲେ ମୂଷା ନ ଖାଉ ପୋକ ନ ଲାଗୁ ଅନ୍ୟ କ୍ଷତି ନ କରୁ ସିଏ ବି ଏକ ପ୍ରକାର ଖାଦ୍ୟ ପରିରକ୍ଷକ ଏଣେ ଖାଦ୍ୟ ପରିରକ୍ଷା କରିବା ପାଇଁ କେତେକ ବିଭିନ୍ନ ପଦାର୍ଥ ବ୍ୟବହାର କରିବା ସହିତ କେତେକ ରାସାୟନିକ ପଦ୍ଧତି ମାଧ୍ୟମରେ ମଧ୍ୟ ଏହାକୁ ସାଇତିକି ରଖାଯାଏ ପ୍ରଥମ ପଢ଼ିବା ଖାଦ୍ୟ ପରିରକ୍ଷକକୁ କେତେ କେତେ ବା କେତେ କେତେ ଖାଦ୍ୟ ଅଛି ବିଭିନ୍ନ ପଦ୍ଧତି ବା ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ଜିନିଷକୁ ମିଶାଯାଇ ଖାଦ୍ୟକୁ ସାଇତି ରଖାଯାଏ ଫାଷ୍ଟ ପଢ଼ିବା ଲୁଣ ଦ୍ୱାରା ଚିନି ଦ୍ୱାରା ଜେନିଜାମ୍ ପାସ୍ ଦ୍ୱାରା ଫାଷ୍ଟ ପଢ଼ିବା ଲୁଣ ଦ୍ୱାରା
केते केते खाद्य होची साधारणत एकुडा को प्राथमिक चिकित्सा जति करावे किछ अन्यन पंचा आवश्यकता नाही ए मध्ये केतेक दिन छोची आमे दैनिक जीवन रे व्यवहार करतो केतेक पदार्थ को लेके आमे खाद्य को साहित्य की परिवार या पर किछ अन्यन खर्च तो पई पड़ी बोली कि आमे अधिक चेष्टा करिया पई पड़ी बोली कि बेसी अधिक आमे भाबा पई पड़ी बोली लुण द्वारा केतेक खाद्य पदार्थ आमे घरे साहित्य की रखे अधिक दिन रखिबा बा ठीक अधिक समय पई लुण देखिबा तुरंत घरे मा को रुसी करंती तोर बापा टिके मध्ये मांस नै आसले कि माछ नै आसले बापा धर मने को दिन 10 टा माछ नै आसले मा मने को दिन 2 टा रुसी करिवे सेलती दि माछ जदि काटि जाय रखि देबे ओते रुसी करब दिन घंटा परे माछ पचि जाय नष्ट होई जाय त मांस नष्ट होवे तोर मा कोन करंती सेई पदार्थ रे बा सेई खाद्य रे ठीके लुण पड़े रखि दिंती अधिक समय जे रही जाय माछ मांस त खिती होनी काहे तो हुए नि ना ए माछ की मांस सहया सारा पाछे माछ की मांस रे तमे लुण को व्यवहार करिबा ना लुण ता सहित मिसिले से माछ मांस शरीर रे थिबा जड़ी अंश बा जल कोण को लुण ता को अलगा कर दिए ता दा देरु जल अंश छाड़ी गले बा जल परिमाण बा जड़ी अंश कमी गले से माछ सुखिला बा सुस्त भाव रे हुए त से पचिबा नष्ट न थाए यदि लुण मिसा न जाय तमे कोण हुए ना पानी रहिले से कोण करे पचे नष्ट होइ लुण को साहित्य रखा जाय केते केते घरे व्यवहार करती तेंतुली आंबो काटी आंबुल करंती ताकू मधे अधिक दिन साहित्य रखिया पई घर देखियो बापा मापा बारे जेजे माता दी कोन करंती सेत्र मधे लुण मिसांती काहे कि ना सही आंबुल हो तेंतुली हो कि लुण जदि मिसै दिया जीवो ता जो जलीय अंश छाडी जीवो से मधे अधिक दिन साहित्य हुए त नै सब खाद्य पदार्थ को लुण द्वारा साहित्य रखि पारु लुण व्यतीत आउ परिवार चीनी द्वारा का द्वारा चीनी द्वारा ताको आमे जति जाम जेली स्क्वाश इत्यादि खाउ छे केते केते आस्ती मिला छ आस्ती लोक खाउ जति इत्यादि छ आस्ती एई जो जते खाद्य पदार्थ कोन करा जाय चीनी आमे अधिक प्रयोग करै बा जेली जाम को आस्ते कोलाबो से मते अधिक सुरक्षित हुए केते लुण जति पानी निष्कासन करा जाय से जेली जाम क्वास मते पानी चीनी को व्यवहार करिबा कोलाबो से मते जड़ी अंश कमी दिए से अधिक दिन साहित्य हुए तापर तैल एवं विनेगर द्वारा तृतीय पॉइंट पाइला तैल घरे तो देखिबो साधारणत आंबो समय आंबो होई पारे जो जो रुए लोके कोन कोन दि अधिक दिन ए केतक पनी परिवा कथा पने केतक आचार कथा देखिबा को तो आज जन आंबो आचार तयारी करनी आसे त आथि हला काली खाइ रस्ता रे वर्ष वर्ष लोक साहित्य रखंती सेई सब खाद्य पदार्थ माध्यम रे जेने तेल बा तोळी कुते व्यवहार करिबा प्रयोग करिबा त से मधे कोन हुए ना अधिक दिन पर्यंत साहित्य रे नष्ट हुए नाही केतक फल केतक माछ माछ मांस सेई भलिया ठीक माछ मांस मधे तेल पाटी मिसै देला कोन हुए से मधे अधिक समय नष्ट हुए नै सुरक्षित हुए ई तेल द्वारा व्यवहार करा जाय तापर जे गरम ओ ठंडा करबा द्वारा खाद्य कोन खाद्य को गरम करा जाय पुनी ठंडा करि खिया जाय तदा तो हमको आगु मधे कुआ जाय छे खाद्य को जदि ठंडा करि खाइबा ता तो अणुजीव प्रवेश करिबे रोग करिबे हमको दूषित हो खाद्य खराब हो रोग आसीबो पुनी ठंडा करि खाइबा ठंडा करिबा अर्थात केतेक खाद्य रो मात्र निर्दिष्ट गोटे खाद्य होची सेई खाद्य को गरम करा जीवो गरम पर अल्प टिके ठंडा करि सेई खाद्य को खाइबा खाइबा कथा बुझैनी गरम पर ठंडा अर्थात एटा केवल खीरो कथा बुझा जाय कोन कराबे खीरो कथा अर्थात आम जो भारत रो खीरो नै आछे या गरम करछे पिउछे एटा कथा नै जो मार्केट रे बेला देखिबो खीरो पैकेट मिले खीरो भलो दै पारे खीरो पैकेट मिले एई सब खीरो कथा कोआ जाय एगुडा मधे कोन करा जाय ना से खीरो मधे रो अणुजीव प्रवेश न करिया पाइ कोन करा जाय ना ए खीर को गरम करा जाय गरम करबा परे जेतु पैकेट रखा जिवो गरम खीर को दि पुरै दिया जिवो पैकेट तरल जी पारे से कागज पैकेट रा से जोरीटा दुस तयारी करा जाय छी उत्तप्त बा गरम रहिले केत रासायनिक पदार्थ बारी खीर को क्षति करे तबे गरम करि ताको ठंडा करा जाय ठंडा करि ताको पैकिंग करा जाय पैकेट करा जाय ए पैकेट करबा पद्धति को कोन कोनती पाश्चरीकरण केते बेले करा जीवो ना प्रथमे खीरो को कोन करा जाय 70 डिग्री सेल्सियस रे एथिक तापमात्रा रे गरम करा जीवो केते 15 रु 30 सेकंड खीरो को पुरे गैस रे गरम करा जाओ पर इंडक्शन रे गरम करा जाओ चुली रे गरम करा जाओ जोंतिरे
70 डिग्री तापमात्रा एतिक उत्ताप रे खीर गरम हबो मात्र 15 रु 30 सेकंड पर्यंत खीर गरम हबो एतिक समय गरम करी से खीर पानी ठंडा करी पैकेट करा जाय एक लुई पाश्चर बार करितिले बोली तां पर नाम अनुसार एक पाश्चरीकरण पद्धति बोली कह जाय ए मध्ये बोले कोन हुए ना से सुरक्षित हुए तापरा लास्ट उडे पानी पढिबा साइटी रखिबा पैकिंग करिबा केते केते खाद्य पदार्थ अछि त पैकेट कर रखा जाय हम बाजार बिस्कुट किनु छे मिक्सचर किनु छे बेसन किनु छे अटा किनु छे त कोन करदि जदि रहि परे पैकिंग कर जाय काहे कि ना ता मधे धुलिबा रे किछि बनाई वायु प्रवेश करिवो नै बा किछि अन्य रे क्षतिकारक पदार्थ पड़ी जीवो नै पैकिंग करि मते खाद्य को साइटी रखा जाय एई सब भिन्न भिन्न उपाय को व्यवहार करि खाद्य को परिरक्षण करा जाय तेल द्वारा लुण द्वारा चीनी द्वारा पैकिंग करि ठंडा गरम करि इत्यादि पद्धति व्यवहार करि कोन हुए ना खाद्य पदार्थ सुरक्षित हुए आ अंतिम ओर पाठ पढिबा छाडे दिन बस पाठ टिके पढे पढिबा जैविक जब कारजार विबंधन अर्थात तो अणुजीव माने हमर कोन करंती ना उपकार करंती आमे पढिचे परिवेश को सफा करैबा औषध तैयार करैबा खाद्य तैयार करैबा से बहुत उपकार करंती त हम एहि धाते पढि रखिले जैविक जब खाद्य जीवनर अर्थ होची केते को अणुजीव अछंती ए माने जब खाद्य गैस को वायुमंडल रे विबंधन करी माटी रे मिसाई मात्र उर्वरता वृद्धि करंती जदर माटी उर्वर हुए माटी रे बढुवा उद्भिद भलो बढे अमल करे एवं भल फल फल देखाए ए जैविक जोगन विवरण करिवार सहाय्य करंती किए नीलहरित शैवाल काहे के को जैविक कुआ जाईची ना जीव मानन को द्वारा ये विबंधन हुए छे जीव अणुजीव होईची बोली तथा जैविक होई जे अणुजीव होई थंता ए को तो अजैविक कोई पता ही थंता नीलहरित शैवाल आजट बैक्टीरिया क्रस्टेशियन के अन्य अणुजीव अछंती एई मानन को द्वारा जबखार जान वायुमंडल रे निबंधित होय लाइक बेसिक ये नष्ट करी परकास पडिबो नाइट्रेट नाइट्रेट अछि पर कथा त निलोर तो सही पर अन्य न जते को अणुजीव वायुमंडल रु जब फेटन गैस को संग्रह करी ताको विबंधन करी माटी रे शांति जदर माटी उर्वरता पाई माटी उर्वर हुए एही प्रक्रिया कोन कोनती जैविक जब फेटन निबंधन कोनती जदर कृषि कार्य भलो हुए कृषक मध्ये द्वारा कार्य को सुरक्षित भाव करि पारे ଏହା ଥିଲା ଏହି ବିଷୟରେ ପାଠ ଆଉ ଗୋଟେ ଅନ୍ତିମ ପାଠ ଅଛି ଜବଖାଦ୍ୟ ଚକ୍ର ଏହା ପର କ୍ଲାସରେ ପଢିବା ଆଜି ପାଇଁ ଏତିକି ଏହି ଦୁଇଟି ବିଷୟର ପରୀକ୍ଷା ପାଇଁ ପ୍ରଶ୍ନ ପଢା ପଡ଼ିବ ପ୍ରାୟ ତମମାନଙ୍କ ଗ୍ରୁପରେ ସବୁ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ମେସେଜ କରିଥିବେ ଆମର ଆସନ୍ତା ଶୁକ୍ର ଶନି